दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम कुछ इस प्रकार की लोकेशन में पहुंच चुके हैं। इधर साइड पूरा जंगल ही जंगल है और इधर साइड पे जंगल ही जंगल, बड़े बड़े पहाड़ है। तो अभी हम हनुमान डर पहुंचने वाले हैं, जहाँ पे हनुमान जी का बड़ा सा मंदिर है। तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। तो अभी हम हमारी गाड़ी में चल रहे हैं बिल्लू रानी में, जो कि आप देख सकते हैं कि ये हमारी HF डिलक्स है। और हमने आ रहे नज़ारा तो आप देख ही सकते हैं कि कितना सुंदर नज़ारा आ रहा है। तो चलो मैं सीधा आपको हनुमान डोल दिखाता हूँ, उसके बाद सीधा हॉस्पिटल पहुँच के मिलाता हूँ।